को शिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ शांति, पूर्णिया बिहार से। तो चलिए शिव जी को याद करते हुए सूर्य देव को भी प्रणाम कर लीजिए। देखिए इतना सुबह सुबह इतना खूबसूरत अभी सूर्य उगा हुआ है, देखिए। क्योंकि सूर्य देव को प्रणाम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इनका आशीर्वाद लेते हुए हम करते हैं वीडियोस के बारे में बात। हम सेल्फ ट्रैकिंग वीडियोस बनाने वाले हैं, जो कि बहुत सारे दीदी और भैया लोग का कमेंट था कि ये वाला वीडियोस बनाने के लिए। तो फाइनली अभी हम वो बनाने वाले हैं सुबह सुबह। और ये भी कमेंट आया था कि आप जब गाड़ी निकालते हैं पूरा कोल्ड, तो वो आप उसका भी लीजिए, ठीक है। तो अभी हम गाड़ी जो निकालेंगे, ठीक है, अंदर से, तो उसका वीडियोस पूरा लेंगे। और आपने देखा अभी सुबह हुआ है, ठीक है। और अच्छा सुबह सुबह कितना अच्छा लगता है ना, मतलब पूरा मूड एकदम ताज़ा ताज़ा रहता है, मस्त रहता है। तो गाइस सबके लिए रोज़ कुछ न कुछ नई शुरुआत होती है। मेरे लिए भी जब हम सो के सुबह उठते हैं तो हम भी चाहते हैं कि मतलब कि औरों की जैसे मेरा भी रोज़ एक नया शुरुआत हो, इसलिए हम सुबह उठ के वीडियोस बनाना स्टार्ट करते हैं। गाइस आप लोग सपोर्ट करना ना भूलें प्लीज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या गाड़ी पहले से हमने स्टार्ट किया है या क्या क्या, कुछ नहीं। अभी आपने देखा गाड़ी को, अभी हम पूरा निकाले हुए हैं। देखो अभी तक भी है ये, देखो ये कुआसा है, ठीक है, कुआसा। देखो देखो कुआसा है, जिसमें कि हमने अभी नाम लिखा था ना, इसमें ये कुआसा है। देखो रात भर में जो रहता है ना कुआसा, हम पूरा दिखाए हैं, ठीक है। उधर सूर्य देव है उसको प्रणाम करो सूर्य देव को, ओके। देखो अभी हम पूरा दिखाए हैं गाड़ी को लेके, पूरा स्टार्ट वहाँ से लेके अंदर से बाहर किए गाड़ी को, ठीक है। अब आप लोग ये मत कहना, ठीक है। अभी हम पूरा प्योर वो दिखाने वाले हैं, ठीक है। किक में तो प्रॉब्लम होता है, ये हमको तो हम बार बार करते हैं तो हमको समझ में आता ही है, लेकिन इसमें हमको नहीं लगता उतना प्रॉब्लम होगा, बट फिर भी ट्राई करते हैं। गाइस आप लोग अपना समझ के सपोर्ट कर देना यार ओके। ओ एक बात तो भूल ही गए, एक बात भूल गए। क्या भूल गए? देखो यही भूले थे हम। अब बताओ हम क्या करने वाले हैं, ठीक है। जो हमें हमेशा साथ देते हैं, जो हमें कभी धोखा नहीं दे सकते हैं, जो हमसे इतना प्यार करते हैं, जो हमको इतना आगे बढ़ाते हैं, तो हम उनको रोज़ नहीं देंगे, किसी और को रोज़ क्यों दे, है ना। तो चलो हैप्पी वैलेंटाइन डे माय डार्लिंग बाइक, माय धन्नो। आय हाय क्या लग रही है, मस्त लग रहा ना। एक कचरा मत देखना उधर, ठीक है, आप इसको देखो। थोड़ा सा साफ कर देते हैं ना, अपनी डार्लिंग को थोड़ा सा साफ कर देते हैं। इसे भी धुलवाना पड़ेगा। ऐसे भी हम अच्छे लग रहे हैं। हम अच्छे लग रहे हैं ना, सच में अच्छे लग रहे हैं। बिंदी लगाए ना। करते हैं हम स्टार्ट। बैठ गए हैं गाड़ी पे और क्या बोलते हैं ना, आज वीडियो बनाने वाला कोई है नहीं, तो
देखते हैं खुद से। पकड़ो गौरव थोड़ा सा, पकड़ी दे। तो चलिए।